कंप्यूटर सिस्टम लगा के छोड़ दिया है और वहाँ पर वो अपना काम करने लगा है। अब वो प्लग खोलेगा, पहले उसके प्लग ही कहीं ना कहीं फॉल्ट निकलेंगे और उसके बाद जैसे ही वहाँ से प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी इंजन में से, तो कंप्यूटर में पूरा ग्रीन, जितना भी रेड रेड हो रखा है ये जितना भी रेड हो रखा है ये सब ग्रीन हो जाएगा। प्लग चेंज करने पड़ेंगे और ऑयल चेंज करनी पड़ेगी। स्टीयरिंग ऑयल नहीं है, यहाँ पर इसका स्टीयरिंग ऑयल डलेगा और उसमें ब्रेक ऑयल डलेगा।